भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति को संभाल कर रखिए जिसने आपको 3 चीजें भेंट की। पहला साथ, दूसरा समय और तीसरा समर्पण। ये पैसा देकर नहीं खरीदा सकता। इसलिए कोई व्यक्ति अगर आपका साथ दे रहा है निस्वार्थ भाव से, कोई अपना कीमती समय दे रहा है और उस समय में आपके प्रति समर्पण है, तो उस व्यक्ति का सम्मान जरूर कीजिए। सोचिए।